अरे अरे बच्चों बच्चों ये क्या हुआ? शांत हो जाओ। अरे शांत हो जाओ। अरे अरे बच्चों बच्चों शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। क्या हुआ? ये तोड़ दिया इन्होंने। अरे बंदूक। अरे आप तीनों ही छीन रहे थे, लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे। इन्होंने ही छीना। अरे दिखाओ हमें ये कैसी बंदूक है, दिखाओ। देखो। अरे ये तो टूटी हुई है ना। और ये भी टूटो, ये क्या? इसको दिखाना खोल कर। ठीक हो जाएगी क्या ये? देखो। अरे रे रे ये तो देखो टूटी हुई बंदूक है। ये तो सब टुकड़ा टुकड़ा हो गया है ना। बहुत बेकार हो गया ये। इसको फेंक दो, चलो फेंक दो। हाँ तो अब आपको और दूसरी वाली बंदूक चाहिए? हाँ। कहाँ पर मिलेगी ये बंदूक? उधर दुकान है क्या? मुझे दिखाओ तो चलो दुकान कैसी है वाली। वीडियो तो लाइक कर दो। वीडियो को लाइक कर दें। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चैनल को सब्सक्राइब। लो ये देखो इन्होंने तो पहले ही रिक्वायरमेंट कर दिया है। चलो ठीक है बच्चों, आप जितने भी लोग देख रहे हैं ना वीडियो को लाइक कर दो। ये लोग ना तो आपको खिलौना दिखाने वाले हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया है ना। बहुत अच्छी दुकान पर लेकर जाओगे ना। हाँ, तो उधर बोरी दुकान है उधर। हाँ ठीक है ठीक है। बोल दो दोस्त, बोल दो तो इनको बोल दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। हम खिलौने दिखाएंगे अभी आपको, बहुत अच्छा अच्छा है ना। ये देखो तीनों बच्चे कितने बढ़िया हैं। अभी दुकान पर जाएंगे, खिलौना कलेक्ट करेंगे वहाँ पर जाकर, है ना। बहुत बढ़िया बढ़िया खिलौने। चलो लेट्स गो। वाओ ये देखो दोस्तों कितनी बड़ी दुकान है यहाँ पर। इस दुकान पर ये 3 बच्चे आए हैं खिलौना लेने के लिए। और ये देखो दोस्तों कितने अच्छे अच्छे यहाँ पर दुकानदार छोटे छोटे बैठे हुए हैं। देखो एक ये दुकानदार बैठा हुआ है, क्या नाम है आपका? ये देखो इस वाले बच्चे का तो राज नाम है। और देखो इसकी दुकान यहाँ पर है। और देखो दूसरे बच्चे की भी इधर दुकान है। ये देखो दोस्तों एक बच्चा यहाँ पर क्रेट पर बैठा हुआ है। आपका क्या नाम है? राघव। देखो ये भी दुकानदार है। और देखो दोस्तों इनकी कितनी बड़ी दुकान है। और ये तीनों बच्चे यहाँ पर खिलौना लेने के लिए आ चुके हैं। और हम देखने वाले हैं आज ये कौन कौन सा खिलौना खरीदने वाले हैं। अरे ये देखो एक दुकानदार यहाँ पर क्या देख रहा है। हम देख रहे हैं यहाँ पर एक तो ये हल्क भाई बैठे हुए हैं कुछ चेयर पर। इनको ये यहाँ पर ठीक से बैठा रहे थे, बहुत बढ़िया। अच्छा आपका नाम क्या है? ब्रज नाम है आपका। और ये हल्क भाई कितने रुपए के मिलेंगे हमको? देखो दोस्तों कितना बढ़िया हल्क भाई है। देखो कैसे बैठे यार, मैं एक हाथ में सभी दुनिया को हिला दूंगा, है ना। ये हल्क भाई तो एक हाथ में सारी दुनिया को हिला देंगे ना। इनके अंदर बहुत पावर है। इनका गुस्सा भी देखो कितना खतरनाक होता है। ओ माय गॉड कितना खतरनाक गुस्सा है ना ये। अच्छा इनके अंदर लाइट भी जलती है, दिखलाओ तो हमें कैसे जलेगी। ये देखो दोस्तों दुकानदार लाइट जलाकर दिखा रहा है। अरे ये देखो ओ माय गॉड ये तो रेड कलर की लाइट जल रही है। रेड मानी गुस्सा, है ना। ये बहुत लाल लाल हो जाते हैं ना गुस्से में और बहुत पावरफुल हो जाते हैं। इनको इधर की तरफ दिखाओ ना, मुंह इनका इधर की तरफ करो। देखो ये मुंह घुमाएंगे। अरे बाप रे मेरे को से डर लग रहा है, डर लग रहा है। इसको रख दो रख दो रख दो। ये ना ये हल्क भाई को उन बच्चों को दिलाएंगे और उससे लड़ाई करवाएंगे, फाइट करवाएंगे, फाइट, है ना। ये तो उड़ उड़ के मारेंगे। ये देखो दोस्तों कितना बढ़िया है यहाँ पर तो। और ये देखो ये कौन है? ओह माय गॉड यहाँ पर तो 2 छोटे छोटे बच्चे भी बैठे हुए हैं। ये भी कुछ ना कुछ बेच रहे हैं यहाँ पर। चलो इनसे बात करते हैं। आपका नाम क्या है? अरे कनिष्का नाम है। और आपका नाम क्या है गुड़िया? नैन्सी। आप क्या बेच रहे हो यहाँ पर? हम भी खिलौने बेच रहे हैं। खिलौने बेच रहे हो? आपकी दुकान ये है? अरे रे देखो दोस्तों इनकी दुकान यहाँ पर। और देखो इधर आगे की तरफ भी बहुत सारे खिलौने हैं इनकी दुकान के आगे रखे हुए। ये देखो कितना बड़ा कंटेनर है। ओह वाह। और देखो वहाँ पर क्या है, मुझे लगता है दोस्तों वहाँ पर ट्रेन है। और देखो कितने सारे जानवर भी हैं। और देखो ये बच्चे बहुत देर से वेट कर रहे हैं, इनको खिलौना चाहिए। चलो हम जल्दी से इनका इंट्रोडक्शन लेने के बाद फिर चलते हैं बच्चों को खिलौना दिलाने के लिए, ना। ये कौन है? ये चिंटू है। अरे बाप रे देखो कितना प्यारा बच्चा है इनके पास बैठा हुआ है। ये देखो। और ये इनके पास क्या है? आपके पास क्या है? घर है। अरे बाप रे। और ये घर के अंदर ये टोकरे में क्या है? ये जेसीबी है। अरे बाप रे कितनी है बढ़िया जेसीबी। वाओ आई लाइक दिस, आई लाइक दिस, वेरी गुड वेरी गुड। वाओ ये तो मिट्टी इस तरीके से लेकर जाती होगी, है ना। बहुत बढ़िया। और ये देखो इस घर के ऊपर कौन बैठ गया? आकर देखो तुम्हारे बत्तख बैठ गए ना। दिखाओ ना हमको घर कैसा है आपका। इस बत्तख को उतारो नीचे। ये वाओ ये दिखाओ घर हमको पलट कर। अरे वाओ आप कितने का ये वाला घर बेच रहे हो? 500 रुपए का। 500 रुपये का? अरे कितना बढ़िया घर है। देखो दोस्तों यहाँ पर तो हम अभी चेयर बेंच सब कुछ लगा लेंगे, इस घर को सजा लेंगे अच्छे से, है ना। डेस्क टेबल सब चीज़ रखेंगे। उसके बाद आगे ना हम थोड़े से जानवर को भी बांध लेंगे, गाय भैंस, है ना। और उसको घर को बहुत अच्छे तरीके से सजाएंगे। अभी उन बच्चों को दिलाएंगे हम लोग, है ना। तो आप लोग हम खिलौना खरीदेंगे आप लोगों से। इन बच्चों को अच्छा अच्छा खिलौना देना। हम चलते हैं उन बच्चों के पास। चलो दोस्तों जल्दी से जल्दी चलते हैं। हेलो आप लोग खिलौना खरीदने के लिए आ गए हो? वेट कर रहे हो बहुत देर से ना। तो सबसे पहले हम किसको दिलाएंगे बताइए? मैं छोटा हूँ। नहीं आप छोटे नहीं हो। देखो मुझे तो बच्ची छोटी लग रही है ना। हाँ तो उस बच्ची को हमें दिलाना चाहिए पहले खिलौना। चलो छोटी सी बच्ची।
बहुत सारे खिलौने लेती है। हाँ। नहीं, इसको एक खिलौना दिलाएंगे, फिर आपको दिलाएंगे, फिर आपको दिलाएंगे, फिर से दोबारा राउंड लगाएंगे ऐसे ही। चलो इनका नाम पूछते हैं, इनका क्या नाम है? क्या नाम है बेबी आपका? मानसी नाम है आपका? अच्छा, चलो दुकान पर आपको खिलौना पसंद करा के ना खिलाएंगे उस खिलौने से, है ना। चलो दुकानदार को हेलो बोलो पहले। देखो दुकानदार, कितनी अच्छी बच्ची आई है आपके पास खिलौने लेने के लिए, है ना। हाँ, ये खिलौना लेने आई है। देखो इनको खिलौना दो अच्छा सा कोई। ये देखो दोस्तों क्या लिया है, टूटी हुई खिलौना ले लिया है इसने। अरे ये देखो इसके हाथ में क्या है, इस वाले बच्चे के, ये क्या देने जा रहा है? देखो देखो देखो। अरे वाला दुकानदार कितना बढ़िया है, देखो खिलौना दे रहा है उस बच्ची को अपने दुकान से। इस वाले दुकानदार से तो खिलौना भी नहीं लिया, नहीं उस वाले दुकानदार से, इस वाले दुकानदार से देखो खिलौना ले रहा है। अच्छा, इसका बटन दबाना पड़ता है, इसको बता रहे हो आप? देखो उसको तो पसंद ही नहीं आ रहा है। देखो इसका बटन है। यू लाइक दिस, यू लाइक दिस बेबी, यू लाइक दिस। बढ़िया है ये, आपको पसंद आया? बटन जलाना आता है इसका? ये देखो, अरे ये भी जला रही है इसका तो बटन। देखो हल्क भाई को इन्होंने ले लिया है। ये क्या है? गुल्लक है ये? अरे इसके अंदर पैसा इकट्ठा होता है, तो इनसे पूछो ये लेंगी क्या? क्या करोगे आप इससे? खेलोगे? नहीं, खेलने के लिए नहीं होता है बेबी ये। इसके अंदर ना देखो ये गुल्लक है ना, और पैसा पता है कहाँ से गिरता है? देखो यहाँ पीछे की तरफ से पैसा गिरता है ना, पीछे की तरफ से बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लेना अपने मम्मी पापा से ले लेकर, है ना। चलो आपको 2 खिलौना दिला दिया है ना। ये कितने रुपए का हुआ दुकानदार? ये 100 का है और ये 10 का। अच्छा, वो वाला 100 का है, ये 10 रुपए का है ना। गुल्लक बहुत सस्ता मिलता है, 10 रुपए में गुल्लक मिल रहा है ना। और ये 100 रुपए का हल्क भाई है, बहुत बढ़िया। चलो लेकर चलते हैं नैन्सी। चलो चलो चलो। नैन्सी नहीं है आपका नाम? मानसी, ओ सॉरी, मुझे लगा नैन्सी नाम है आपका। तो देखो दोस्तों इसके डब्बे में देखो कितने सारे खिलौने आए हैं, अभी सिर्फ 2 खिलौने। और देखो दूसरा बच्चा बोल रहा है हमें दिलाओ, आपको दिलाएं पहले? अच्छा अच्छा, चलो दुकान पर चलो फिर। अब देखो हम नेक्स्ट बच्चे को दिलाने जा रहे हैं खिलौना। अभी एक बच्चा और वेटिंग में है, उसको भी दिलाएंगे। अरे आपने ये क्या लिया है? ये देखो दोस्तों, वाह, इसका रिमोट भी है और देखो बेंटन कार है। और वो बच्चा क्या अरे ये देखो वो वाला बच्चा, देखो उसको पुलिस वाली कार देने के लिए बुला लिया है पास में। ये देखो दोस्तों, ये चोर बदलने जा रहा है। चोर वाली कार है ये। ये देखो एक बच्चा, नहीं उसको पसंद नहीं आ रहा है। हाँ, ये वाला अच्छी नहीं लगता है आपको, ये वाला पसंद आया ना। एक तो ये बेंटन वाली कार है आपके पास, ये पुलिस की कार है, चोर को पकड़ने के लिए जाएगी। ये देखो इसने, वाह, ये देखो इसने तो कार को छोड़ दिया है, देखो चल रही है। पकड़ो पकड़ो, अरे ईंट आ गई, ईंट को हटाओ। ये वाह, अरे देखो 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 बच्चे ताली बजा रहे हैं और देखो डांस कर रही है, देखो वाली बच्ची, वाह। ये देखो दोस्तों पुलिस वाली कार चोर को पकड़ने के लिए जा रही है। अरे ये तो आपके पीछे पड़ गई, आप चोर तो नहीं हो। ये देखो छोटी बच्ची के नीचे जा गई, ये देखो कार, ये देखो, वाह, आवाज दे रही है ना ये कार। अरे देखो देखो चारों तरफ घूम रही है ये कार तो। चलो ये वाली कार को रख लो, अभी दूसरी वाली कार को देखते हैं। ये देखो दोस्तों कितनी बढ़िया है बेंटन कार, कितनी बड़ी कार है देखो, वाह। इसको ऑन करो। ये देखो दोस्तों इसने ऑन कर दिया है और ये देखो इसका है रिमोट, है ना। वाह, अभी इसको चलाने वाला देखो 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 गाइस। अरे ये क्या हुआ? ये क्या ईंट के अंदर टकरा गई ये कार तो। ईंट को हटा दो, ईंट को हटा दो, वहाँ से ईंट को हटा दो। अरे रे देखो दोस्तों, वाह कहाँ पहुँची। अरे देखो ये किस तरीके से टेढ़ी हो गई कार। अरे रे देखो देखो, वाह। ये देखो दोस्तों कितनी बढ़िया कार ली है ना इसने, देखो इधर की तरफ जा रही है, वाह। अरे रे पकड़ो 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 पकड़ो, ये देखो कचरे में पहुंच गई। ये देखो फिर से यहाँ पर लेकर आ गया। चलो चलो चलो। अरे ये कहाँ गई गाड़ी? अरे अरे ये देखो दोस्तों कहाँ चली गई कार, देखो देखो वहाँ पर सरिये के ऊपर चढ़ी गई है। चलो इसको वापस लेकर आओ, वापस लेकर आओ। देखो कितनी दूर चली गई दोस्तों कार, है ना, बहुत दूर चली गई। चलो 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 आ जाओ वापस। अरे वापस उधर से निकाल कर लेकर आओगे? ये देखो अंदर से ही। अरे छोड़ दो, नहीं नहीं ऐसा अपशब्द नहीं बोलते, ठीक है। चलो बंद कर लो, है ना इसको। कृष्णा इसको बंद करके रख लेते हैं। हाँ बंद से इसको बंद करके रख दो। ये देखो दोस्तों इसने बंद कर दिया है। चलो इसके बॉक्स के अंदर रख दो, है ना। अब बहुत बढ़िया। आपको भी कुछ चाहिए? अभी देखो तीसरे वाले बच्चे के नंबर आ चुका है। हमने इन 2 बच्चों को देखो खिलौना दिलाया है।
अभी आप चलो, कौन सी दुकान से लेने चलोगे खिलौना? यहाँ पर तो बहुत सारे दुकानदार हैं। अरे ये क्या लिया है आपने? अरे देखो दोस्तों, कितनी शानदार जेसीबी है, देखो देखो, वाह। अरे ये देखो, वाला दुकानदार क्या दे रहा है? कछुआ। देखो, वाला दुकानदार आपको कछुआ दे रहा है। कछुआ लोगे क्या? नहीं। ये, अरे ये क्या लिया? ट्रक। क्या करोगे आप इनसे? मट्टी भरेंगे। अच्छा, मट्टी भरोगे? कहाँ पर मिट्टी में भरने के लिए चलना है हमको? मट्टी कहाँ पर है? दुकानदार के पास। कौन सा दुकानदार के पास? अरे उस वाले दुकानदार के देखो पास में मिट्टी है। देखो यहाँ पर भी मिट्टी है, वहाँ पर भी मिट्टी है। देखो कितना सारा दुकानदार वहाँ बैठा हुआ है। ये देखो, ये लोग जा रहे हैं कार्ड लेकर। देखो देखो देखो, अरे ये क्या, इसने तो ट्रक के ऊपर ही जेसीबी को रख लिया था और भरने जा रहा है मिट्टी। बहुत बढ़िया, चलो हम भी चल कर देखते हैं ये मिट्टी कैसे भर रहा है जेसीबी से। ये देखो, दुकानदार के पीछे बैठा हुआ है और मिट्टी भर रहा है। ये देखो, वाह, किस तरीके से मिट्टी भर रही है जेसीबी। अरे ये देखो ये देखो ये देखो, ट्रक कितनी दूर है तब भी मिट्टी भरी जा रही है ना। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो दोस्तों, अरे यहाँ पर क्या गिरा हुआ है? देखो, आम की गुठली गिरी हुई है। यहाँ पर किसी ने आम को खाया हुआ, मक्खी भी बैठ रही है। कितनी गंदगी फैलाते हैं ना ये बच्चे लोग। ये देखो दोस्तों, कितनी अच्छे से देखो मिट्टी भर रही है जेसीबी। ये देखो, वाह, कितना कितना मिट्टी लेकर जा रही है एक एक बार में भरकर, है ना। ये तो ट्रक एकदम से भर जाएगा ना। अरे आप क्या करोगे इनसे? हम पैसे कमाएंगे। पैसे कमाओगे इन ट्रक से? ओ, मिट्टी पहुँचाओगे सब लोगों को घर घर, है ना। बहुत बढ़िया, वो पैसे देंगे, उस पैसे से आप क्या करने वाले हो? हाँ, गाड़ी लेंगे। गाड़ी लोगे? घर बनाएंगे। घर बनाओगे? वाह, घर बनाने के लिए तो आप ईंटी और मिट्टी, बजरपुट, सीमेंट सब इसी से ले सकते हो, अपने ट्रक से, इस वाले से। वाह, कितना बड़ा ट्रक है देखो दोस्तों इनका। और देखो कितनी अच्छी जेसीबी है, मिट्टी को भर लेती है। बहुत बढ़िया। यहाँ पे भर दो आगे। आगे की तरफ भी भर लो, देखो यहाँ पर। अरे वाह, चलो अब चलें क्या हम लोग? बंस, बहुत सारी मिट्टी हो गई है, अब चलते हैं इसको पलटने के लिए। ये देखो दोस्तों, वाह, देखो दोस्तों, ये वाला बच्चा दुकानदार है ना, ये तो क्रेन लेकर जा रहा है, साथ में इसकी हेल्प करा रहा है। ये देखो दोस्तों, किस तरीके से पलटी जा रही है मिट्टी। वाह, ट्रक ने सारी मिट्टी को पलट दिया है। चलो इस ट्रक में रख लेते हैं जेसीबी को भी, है ना। ये देखो दोस्तों, यहाँ पर दो दुकानदार बैठा हुआ है आगे की तरफ और पीछे मिट्टी है। चलो इसको लेकर चलते हैं ना। ये देखो दोस्तों, अरे ये देखो, ट्रक कहाँ पर सरिये के ऊपर भी चढ़कर निकल गया। ये देखो, वो गया। ये, अरे देखो कहाँ कहाँ को लेकर जा रहा है ये बच्चा। चलो इसको अपने बॉक्स के अंदर रख लो, है ना। बहुत अच्छा ट्रक लिया है आपने और जेसीबी भी ली है। बहुत बढ़िया। बाय, बस इतना ही खिलौना लोगे आज? हाँ। चलो ठीक है, कल लेंगे ना। बोल दो सारे बच्चों को, बच्चों मेरे दोस्तों, बोलो प्या। नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, है ना। चैनल को सब्सक्राइब। देखो ना दोस्तों, कितनी रिक्वेस्ट कर रहे हैं प्यारे प्यारे बच्चे। देखो ये छोटी सी बच्ची, देखो ये भी बोल रही है, अब तो कर दो ना प्लीज, है ना। चलो, नहीं, हम मेहनत करते हैं बहुत सारी, है ना। हाँ हाँ, ठीक है। चलो बाय बाय दुकानदार, बाय बाय।